लॉन्ग टाइम सिटिंग करना पड़ता है चेयर पे, लॉन्ग वर्किंग आवर्स होते हैं। सो मुझे एक दिन ऐसा फील हुआ कि मेरे कमर में पेन हो रहा है और राइट लेग भी काफ़ी उसमें खिंचा हुआ है। सो मैंने सोचा मैं बेसिक एक्सरसाइज वगैरह करता हूँ तो मुझे शायद रिलीफ मिले। तो 1-2 दिन मैंने किया बट पेन मेरा बहुत ज़्यादा बढ़ गया। सो मैंने सोचा कि अब मुझे डॉक्टर को दिखाना चाहिए। सो मैंने इंटरनेट पे सर्च किया और ये मुझे क्लिनिक हाईएस्ट रेटिंग पे दिखा और रिव्यूज़ वगैरह भी काफ़ी अच्छे थे। तो मैंने मेरे घर के पास भी था तो मैंने विजिट किया। तो मैंने चूज़ किया कि पेन किलर वगैरह लेने से अच्छा है कि मैं फिजियोथेरेपी को दिखाऊँ और जिससे कि पेन वगैरह रिलीफ हो और मुझे ईजिली ट्रीटमेंट मिल सके। सो मैं यहाँ पे 9 डेज से विजिट कर रहा हूँ और ऑलमोस्ट मेरे जो प्रॉब्लम्स हैं ऑलमोस्ट 90% सॉल्व हो चुके हैं। मे बी नेक्स्ट 2 to 3 डेज में मुझे यहाँ से रिलीज मिल जाएगा। सो थैंक यू।